150 ग्राम सोया चाप को हल्के नमक वाले पानी में 10-15 मिनट तक उबाल लें। ठंडा होने पर इसे टुकड़ों में काट लें। अब एक बाउल में 1/2 कप दही, 1/2 छोटी चम्मच हल्दी, 1 छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 बड़ी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और चुटकी भर नमक मिलाएं। सोया चाप को इस मिश्रण में 30 मिनट के लिए मैरिनेट होने दें। एक पैन में 2 बड़े चम्मच तेल गरम करें और मैरिनेट किए हुए सोया चाप को सुनहरा होने तक फ्राई करें। फ्राई होने पर एक तरफ रख दें। उसी पैन में 2 बारीक कटे हुए प्याज को सुनहरा भूरा होने तक भूनें। अदरक लहसुन का पेस्ट, 2 बारीक कटे टमाटर और 2 बारीक कटी हरी मिर्च डालें। तेल अलग होने तक पकाएं। अब 1/2 छोटी चम्मच हल्दी, 1 छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर,